भारत की खिते में थानेदारी का ख्वाब तार तार हो गया मिस्टर मोदी अपने भाषण अपने पास रखो पाकिस्तान में दहशत गर्दी कराने वाला मोदी हमें भाषण न दे हम अमन चाहते हैं लेकिन जंग के लिए भी तैयार हैं चॉइस तुम्हारी है हमारी अमन की ख्वाहिश को कमजोरी ना समझा जाए अगर दोबारा ऐसे करोगे तो मुंह की खाओगे वजीर आजम शहबाज शरीफ का दो टोक पैगाम सियालकोट पसरूर छावनी में जवानों और अफसरों से खिताब में कहा सिंह तादातल करने के बारे में सोचना भी मौत पानी हमारी रेड लाइन है अगर पानी बंद किया तो खून और पानी साथ नहीं बहेगा अगर नीलम डैम तबाह हो जाता तो हम आपके हार डैम समेत तमाम तबाह कर देते हमारा मुतालबा था पहलगाम वाकई की शफाफ तहकीकात कराई जाए समझौता एक्सप्रेस का वाकया किसने कराया कलभूषण यादव कौन था और बलोचिस्तान में कैसे दाखिल हुआ वजम का मसला है कश्मीर को यू एन की किरारदा के मुताबिक आर्मी चीफ ने उन्नीस सौ इकहत्तर की जंग का बदला ले लिया पाकिस्तान ने दुश्मन के खदूर और हाथ में मिला दिया हमारे सपूतों ने दुश्मन को एक एन की आगे नहीं बढ़ने दिया जंग की तमाम प्लानिंग आर्मी चीफ जनरल मन ने दानिश मंदी ऐसी की मुझे आर्मी चीफ में फ़ख्र है वो कौम के बेटे है एयर चीफ ने नौ मई और दस मई को सलाहित का अमरी मुजाहरा किया पाकिस्तान को रवायती जंग में पीछे छोड़ने के दुश्मन के दावे खाक में मिला दिए आजम शहबाज शरीफ की पर घन गरज खिताब ने कहा भारत ने रात की तारीखी में वजाना हमला किया जिसे एयरफोर्स ने चार लगा दिए शाहि ने पलट झपट कर दुश्मन के जहाजों को तबाह किया जंग के दौरान जवानों के हौसले और जज्बे में कहीं कमी नहीं देखी गई आज दुनिया पाकिस्तान की सलाहियतों की मोतरफ है पाकिस्तान ने जो जंग लड़ी और जीते हैं उस पर किताबें लिखी जाएंगी आर्मी चीफ ने अगले मोर्चे पर लड़ने वाले जवानों को गले लगा लिया और उनकी सलाहियतों को तो सराहा एयर शेफी रहमत बाबर वजरा और आला अलाम भी शहबाज शरीफ के हमरा थे वजी आयेगा चंद्रोज में एयर बेसिस और नेबल बेसिस का दौरा भी करेंगे पाकिस्तान ने खत्े में अमन के वसीतर मफाद में जंगबंदी पर आरोप इतफ़ाक किया कौमी खुद मुख्तारी और इलाकई सालमियत का हर कीमत पर दिफा करेंगे वजी के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो ग्रस के दरमियान टेलीफोनिक रता भारतीय जारहीत से आगाह किया शहबाज शरीफ का भारतीय क्यादत के, के मुसलसल इश्तारंगेज बयान पर तशवीश का इजहार दहशत गर्दी के झूठे इल्जाम की मजम्मत भारतीय जारहीत का आर्मी बरदरी ऐसी नोटिस लेने का मुतालबा कहा भारतीय क्यादत के इश्ति अंगेज बयान इलाकई अम के लिए खतरा है यूएन सेक्रेटरी जनरल से अमन के लिए किरदार अदा करने की दरखास्त कर दी सलामती काउंसिल की करारदादों के मुताबिक मसला कश्मीर के मुनसिफाना हल पर भी जोर एंटोनियो एंतोनीस का पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंगब बंदी का खैर मकदम उधर वजीर आजम शहबाज शरीफ और अरब इमारात के सदर शेख मोहम्मद बिन जायद अल नयान के दरमियान टेलीफोनिक रता जनूबी एशिया में हालिया बहरान को कम करने के लिए यू ए की सिफारती कोशिशों की तारीख ंडिया का रावल दौरा भारतीय हमलों में जख्मी पाक फॉज के जवानों और मुता शहरियों की उनकी बहादुरी कुर्बानी और सराहा सदर ममलिकत ने कहा कि हमें अपने बहादुर जवानों की कुरबानियों पर फख्र है भारत का रवैया जा रहा शिदत और इलाकाई हम के लिए खतरा है खिलाफ जारी मकासद के लिए इस्तेमाल करना चाहती है पाकिस्तान की खुद मुख्तारी और कौम सलामती पर कोई आँच नहीं आने देंगे पाकिस्तान हर किस्म की जारहत का मुंह तोड़ जवाब देने की मुकम्मल सलाहियत रखता है वो रज़ा और कमांडर टेन कोर भी सदर के हमला ममलतासाह में एक तरफा मअतली की कोई शिक नहीं छेड़छाड़ भी नहीं की जा सकती को अपनी असल शक्ल में कायम समझते है पाकिस्तान ने सिंतास की पर भारत को बात लिख दिया नजर की दरखास्त मुस्तर बेटों से बातचीत और फैसला सुना दिया फैसले में दस जनवरी अठाईस जनवरी और तीन फरवरी के अदालती हुक्म आरोप अमल दरामद का हुक्मी पी टी आई को जेल सहूलियात आरोप अडियाला जेल हु ने रिपोर्ट अदालत में पेश की उधर बानी पी टी आई के पोलिय और फोटोग्रामेटिक टेस्ट की इजाजत लाहौर की इंतजार है वैसे अदालत ने प्रोसिक्यूशन की दरख्वा मंजूर कर ली हमारा मुकदमा में बानी पी का पोलीग्राफिक टेस्ट करने की इजाज़त मकार दुश्मन को शिकस्त पीपल्स पार्टी आज योम तशकुर मनाएगी हैदराबाद में पाक अफवाज को खराज तहसीन पेश करने के लिए रैली निकाली वजी इतला ने पाक फौज की फतह को तारीखी फतह करार दे दिया शर्जील मेमन कहते हैं, दुनिया जान गई पाकिस्तान महफूज हाथों में है मोदी ने अपनी हर धर्मी से डेढ़ अरब जिंदगी दाव पर लगाई वो सिर्फ गुजरात का ही नहीं बल्कि एशिया का कसाई है मोदी ने पाकिस्तान पर जंग मुसलत करके शुरुआत की खत्म हमने की शाहनों ने भारतीय तैयारों का जो असर किया वो दुनिया ने देखा जीत का जश्न मना रही है की दहशत गर्द पाकिस्तानियों का कत्ल कर रहे हैं फलो नौजवानों को एक हासिल जंग में धकेला जा रहा है रियासत ने अब तक बलोचिस्तान में जंग शुरू नहीं किया अगर रियासत जंग शुरू करे तो यही हाल होगा जो भारत का एस फोर हंड्रेड सिस्टम के सामने मोदी की तस्वीर दरअसल शिकस्त का एतराफ़ है पाकिस्तान ने भारतीय डिफेंस सिस्टम को तबाह करने के शवाहद बैनी बरदरी के सामने रख दी है भारतीय साफ़ी की पुरानी तस्वीर शेयर करके भारत की अस्करी नाकामी पर पर्दा डालने की कोशिश मारूफ भारतीय साफी शे वरोड़ा ने दो हजार उन्नीस की एक तस्वीर पर दोबारा पोस्ट की ताकि एस फोर हंड्रेड सिस्टम के नुकसान को छुपाया जा सके पी एस एल की दिफाई मुहिम में शानदार ट्विस्ट इंग्लिश दोबारा उम्मीद करता हूँ कि आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और मज़ीद इस तरह की वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में